क्या भीम? कनाडा की संसद में गूंजा जय भीम का नारा. It gives me great pleasure to bring to the House's attention that May 6th is Dr. Ambedkar Equality Day. कनाडा की संसद में बाबा साहिब का जलवा देखिए. Dr. Bimrao Ramji Ambedkar was a towering figure both in his native India and around the world. कनाडा में पूरे देश में मनाई अंबेडकर जयंती. Dr. Ambedkar left a lasting legacy of humanity that inspires us all to educate, agitate and organize for a better world. ये तस्वीरें गर्व की हैं. ये तस्वीरें अंबेडकरवादियों का सीना चौड़ा कर देने वाली हैं. ये तस्वीरें दुनिया भर में छाए बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के जादू की हैं. Dr. Bimrao Ramji Ambedkar was a towering figure both in his native India and around the world. From humble beginnings, suffering the abuse of caste discrimination, he rose to achieve the highest distinctions as a scholar, a lawyer, an author, a social reformer, and a political leader of global stature. ये तस्वीरें दुनिया के ताकतवर मुल्कों में शुमार कनाडा से आई हैं. इन तस्वीरों की खास बात ये है कि ये कनाडा की संसद के अंदर की तस्वीरें हैं. कनाडा की संसद जहां देश के तमाम कानून बनाए जाते हैं, वहां भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की जयंती धूमधाम से मनाई गई. डॉक्टर अंबेडकर लेफ्ट अ लास्टिंग लेगेसी ऑफ ह्यूमैनिटी दैट इंस्पायर्स अस ऑल टू एजुकेट, एजिटेट एंड ऑर्गेनाइज फॉर अ बेटर वर्ल्ड. कनाडा की संसद में ऐलान किया गया कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के सम्मान में 6 मई को पूरे कनाडा में इक्वेलिटी डे के रूप में मनाया गया. कनाडा के सांसद डोन डेविस ने भरी संसद में इसका ऐलान किया और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के योगदान को याद किया. It gives me great pleasure to bring to the House's attention that May 6th is Dr. Ambedkar Equality Day and that we are celebrating this wonderful event in our nation's capital with a historic gathering of citizens from across Canada. Dr. Bimrao Ramji Ambedkar was a towering figure both in his native India and around the world. From humble beginnings, suffering the abuse of caste discrimination, he rose to achieve the highest distinctions as a scholar, a lawyer, an author, a social reformer, and a political leader of global stature. Dr. Ambedkar played a major role in the formation of India, was the prime author of India's constitution, and served in the first cabinet of Prime Minister Nehru. Throughout, he relentlessly fought against the caste system and untouchability, courageously advocating for equality and dignity for everyone. Dr. Ambedkar left a lasting legacy of humanity that inspires us all to educate, agitate, and organize for a better world. Special thanks to my friends from Sri Guru Ravidas Sabha on Gilley Avenue. Jai Bhim! जिन बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को भारत में परेशान किया गया, उन्हें चंद जातियों का नेता साबित करने की साजिश की गई, आज उन्हीं बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को पूरी दुनिया सलाम कर रही है. Dr. Bimrao Ramji Ambedkar was a towering figure both in his native India and around the world. From humble beginnings, suffering the abuse of caste discrimination, he rose to achieve the highest distinctions as a scholar, a lawyer, an author, a social reformer, and a political leader of global stature. Dr. Ambedkar played a major role in the formation of India, was the prime author of India's constitution, and served in the first cabinet of Prime Minister Nehru. Throughout, he relentlessly fought against the caste system and untouchability, courageously advocating for equality and dignity for everyone. कनाडा के अलग अलग शहरों में 14 अप्रैल यानी डॉक्टर अंबेडकर की जयंती को इक्वेलिटी डे के रूप में घोषित किया जा रहा है. और जिस तरह से विश्व रत्न डॉक्टर अंबेडकर का जादू पूरी दुनिया पर चढ़ रहा है, वो दिन दूर नहीं जब डॉक्टर अंबेडकर की जयंती को पूरी दुनिया में बहुत बड़े त्योहार के रूप में मनाया जाएगा. Dr. Ambedkar left a lasting legacy of humanity that inspires us all to educate, agitate and organize for a better world. Special thanks to my friends from Sri Guru Ravidas Sabha on Gilley Avenue. Jai Bhim! बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के योगदान को अब पूरी दुनिया सराह रही है. बाबा साहेब के विचार सिर्फ भारत के लिए ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मानवता के कल्याण के लिए जरूरी हैं. चाहे विकास का मसला हो या फिर दुनिया भर में जाति और नस्ल के आधार पर होने वाला भेदभाव, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के विचार आधुनिक विश्व की तमाम मुसीबतों को हल करने के लिए एक वैकल्पिक रास्ता बताते हैं.
यही वजह है कि यूनाइटेड नेशन से लेकर दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क अमेरिका तक बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को न सिर्फ याद किया जाता है बल्कि उनके टैलेंट को सलाम भी किया जा रहा है। कनाडा में बसे भारतीय भी अब बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को दुनिया के सामने रख रहे हैं क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर एक ग्लोबल आइकन है। इस मौके पर कनाडा में बसे तमाम अंबेडकर वादियों की भी तारीफ की जानी चाहिए जो तमाम तरह के ऐशो आराम मिलने के बाद भी मिशन पे बैक टू सोसाइटी को नहीं भूले और अपनी जड़ों से जुड़े हुए हैं और साथ ही बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के विचारों को पूरी दुनिया में फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। द न्यूज वीक के सफल आयोजन के लिए कनाडा के तमाम अंबेडकर वादी और उनकी पूरी टीम को बधाई देता है। आप इस आयोजन के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताएं। आपसे अपील है कि अगर आपको हमारा काम पसंद है तो हमारी मदद भी जरूर करें। साथियों, अगर आपको द न्यूज वीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अंबेडकर वादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस QR कोड को स्कैन करें और न्यूज वीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। QR कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsweek@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है न्यूज वीक फाउंडेशन, अकाउंट नंबर है 02358700000640, IFSC कोड है SB000235, बैंक का नाम यस बैंक है और ब्रांच है नेहरू पैलेस दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें, टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।